नमस्कार, मैं हूँ स्मिता और स्मिता किचन रेसिपी स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर एक बार आपके सामने अपनी एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में हम इसे बना सकते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं रवा या सूजी टोस्ट। इसे बनाने में हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी वो हम पहले देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने 5 से 6 ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, आधी कटोरी दही लिया है, आधी कटोरी रवा या सूजी भी बोला जाता है इसे, आधी कटोरी मैंने इसी कटोरी के नाप से सूजी ली है, एक छोटा टमाटर काट के लिया है, एक शिमला मिर्च छोटी काट कर ली है, एक छोटा प्याज काट के लिया है जो लगभग 2 चम्मच के आसपास रहेगा, एक हरी मिर्च बारीक कट करके ली है, 2 से 3 चम्मच मैंने हरा धनिया लिया है, स्वादानुसार नमक लिया है और एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर लिया है। सूजी टोस्ट बनाने के लिए हम सबसे पहले बैटर तैयार कर लेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले एक बाउल में सूजी डाल लेंगे। इसमें अभी दही मिक्स कर लेंगे। इसी बाउल में हम अपनी सभी सब्जियां डाल लेंगे। शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया, नमक और ये काली मिर्च पाउडर। सबको अच्छी तरह से मिक्स करके एक बैटर तैयार कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर ये गाढ़ा लग रहा हो तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। मैंने इसको मिक्स कर लिया है, लेकिन अभी थोड़ा सा सूजी फूलेगी, इसलिए हम थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेते हैं, क्योंकि सूजी फूलेगी तो ये और भी गाढ़ी हो जाएगी। इस तरह से हमने अपना बैटर तैयार कर लिया है। अभी इसको 10 मिनट हम ढक के रख देंगे। हमारे 10 मिनट हो गए हैं। अब ये बैटर अच्छे से मैं एक बार और मिक्स कर लूंगी। अब इसे एक ब्रेड स्लाइस लेके उसमें स्प्रेड करूंगी। इस तरह से पतला पतला लगा लेंगे। एक चम्मच लेके उसको ही फैलाते जाएंगे। अगर कहीं पे कम लग रहा है तो उसे हम और थोड़ा सा बैटर लेके उस पर डालते जाएंगे। इस तरह से सब तरफ फैला लेंगे। इस तरह से हम एक 1 बाय 1 लगा लेंगे ब्रेड पे।
अभी मैंने गैस के नीचे गैस पे एक पैन रख दिया है, उसे गर्म होने देती हूँ थोड़ी देर। पैन हमारा गर्म हो गया है, ये मैंने लो फ्लेम पे ही रहने दिया है। इसमें मैं अभी अच्छे से घी डाल दूंगी। अभी मैं इस पे अपना सैंडविच डालूंगी। इस तरह से मैं अपने ब्रेड सूजी टोस्ट एक के बाद एक डाल के सेक लूँगी। इसको बीच बीच में थोड़ा सा हिलाते रहेंगे ताकि वो हर तरफ से एक जैसा ही सीखे, नहीं तो वो कहीं कम और कहीं ज़्यादा सेका जाएगा। इस तरह से हम बीच बीच में से हिलाते रहेंगे। अभी हम अपने ब्रेड सूजी टोस्ट को एक बार पलट कर देखेंगे। इस तरह से हमारा सूजी टोस्ट सिका गया है। अभी मैं इसमें एक बार और पलट कर पहले घी लगा देती हूँ, फिर हम उसको पीछे से और सेकेंगे। यहाँ पे लो को कम ही रहने देना है, लो फ्लेम पे रखना है गैस को। इस तरह से मैंने पीछे भी घी लगा दिया है। अभी इसको पलट के सेक लेंगे। अब हम इसे एक बार पलट के देखेंगे। ये गोल्डन ब्राउन होने तक के हमें सेकना है। ये अभी हमारे ब्रेड अच्छे से सिका गए हैं, टोस्ट बनके तैयार हो गए हैं। इसे मैं निकाल दूंगी और इसी तरह से मैं अपने बाकी के ब्रेड टोस्ट भी तैयार कर दूंगी। इस तरह से हमारे सूजी टोस्ट या इसे हम रवा टोस्ट भी कहेंगे तैयार हो गए हैं। फ्रेंड्स, इसे आप एक बार जरूर ट्राई करिए। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी भी लगते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। धन्यवाद।